ये कौन में क्या कर रहे हैं इधर? डर लग रहा है यार। ये आसमान हम लोग का। डर लग रहा है यार। सही में मेरा गर्दन दुख गया। जो होगा इधर उधर से गिरा होगा, ये किसकी ओर से पड़ ये सब शादी में छूटता है, ये लोग दिवाली में छूटते हैं। भागो यार, भागो यार। ये लोग हट नहीं रहे वहाँ से, वीडियो बनाने क्या हो रहा है, मजा आ रहा है लेकिन पूरा गजब, वाह यार। Oh God! यार कितना देर फटेगा?